दोस्तों, सेमीफाइनल मैचों के लिए रिजर्व डे की व्यवस्था की गई है। आईसीसी ने सेमीफाइनल और फाइनल के लिए रिजर्व डे रखा है ताकि बारिश की स्थिति में मैच पूरा किया जा सके। यदि रिजर्व डे में भी बारिश होती है तो यह एक बेहद बोरिंग घटनाक्रम जरूर होगा, लेकिन आईसीसी ने इस स्थिति के लिए भी एक नियम बनाया है। इस नियम के अनुसार पॉइंट्स टेबल में ऊपर रहने वाली टीम फाइनल में जाएगी। यह नियम यह सुनिश्चित करने के लिए है कि किसी भी टीम को बारिश के कारण फाइनल में पहुंचने से वंचित न किया जाए।